हेलो सर, आप सो रहे हो, वो भी खराटे लेकर। खराटे लेने को इंग्लिश में क्या कहते हैं? अरे जीशु, आप मेरे को सोने भी नहीं देते हो। चलो मैं आप लोगों को बताता हूं कि खर्राटे लेने को इंग्लिश में हम क्या बोलते हैं। खर्राटे लेने को इंग्लिश में हम बोलते हैं स्नोर, SNORE। स्नोर का मतलब होता है खर्राटे लेना। अब हम समझते हैं कुछ एग्जाम्पल से। वाई आर यू स्नोरिंग? तुम खर्राटे क्यों ले रहे हो? आई वॉज स्नोरिंग, मैं खर्राटे ले रहा था। जीशु, आपको समझ में आया खर्राटे लेने को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? यस, स्नोर। वेरी नाइस। गाइस, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तक के लिए दैट्स ऑल। हैव अ नाइस डे। जय हिंद एवरीवन।